शीशे खोल के तुम्हें साउंड सुनाते हैं। साउंड सुन रहे हो तुम लोग? कुछ था यार नीचे। ओए टूटा क्या भाई, क्या कर रहा तू? सो गाइस अब आपको दिखने वाले हैं, जीरो कट दिखने वाला है आपको, क्योंकि भाई इसके चारों टायर स्पिन होते हैं। ये चेक करो भाई। नहीं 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 नहीं, ये देख रहे हो? सो गाइस यहाँ पे ना जगह बहुत ज्यादा कम है, गाड़ी बहुत ज्यादा लंबी है, इसको थोड़ी ज्यादा स्पेस चाहिए। ये चेक करो। देख रहे भाई, अपनी वरना तो कुछ अलग ही लगती है गाइस। कमेंट करके जरूर बताना अगर तुम्हारा भाई सच बोल रहा है या नहीं बोल रहा है।